कफ सिरप नहीं बल्कि आपके बच्चों की मौत का सिरप है। ये सिरप पीने से राजस्थान में 2 बच्चों की मौत हो गई और ये सिलसिला बढ़ता गया। अब तक लगभग 23 जानें जा चुकी हैं। इसी के चलते राजस्थान में एक डॉक्टर ने लोगों का भरोसा जीतने के लिए ये सिरप खुद पी लिया और कुछ घंटों बाद वो अपनी कार में बेहोश मिले। ये सब कुछ शुरू हुआ मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा से, जहाँ ये सिरप पीकर बच्चों की किडनी फेल होने लगी, वो बीमार पड़ने लगे और मौत का सिलसिला शुरू हो गया। इन्वेस्टिगेशन में जब कोल्ड ड्रिफ्ट सिरप की जांच हुई तो इसमें निकला डायथिलीन ग्लाइकॉल, एक ऐसा केमिकल जो गाड़ियों के एंटी फ्रीज और ब्रेक फ्लूइड में काम आता है। कितने शर्म की बात है, इन लोगों के मुनाफे के गणित ने न जाने कितने बच्चों की जान ले ली।